5 ऐसे नात जिसे लोग पढ़ने से ज्यादा सुनना पसंद करते हैं। और नंबर 1 वाला नात तो हम सभी का फेवरेट होगा। तो सबसे पहले नंबर 5 पे आता है मोहब्बत है रमजान। वक्त रोजे में गुजरे वही इबादत है ये मोमिन। नंबर 4 काश रमजान हो। काश रमजान हो और माँ साथ हो। नंबर 3 रहमतुन लिल अल अमीन। नंबर 2 अशुबु वाडा। एंड नंबर 1 नूरे रमजान। क्या फरहान नूरे रमजान।